Hello students, welcome to Vipin Sharma physics class, and today I'm going to give you a very simple lecture on the concept of the units. There's one chapter in 10 plus 1 physics students, units and dimensions. Generally this chapter is treated as a very simple chapter, and sometimes we people tell students, okay, you go through in yourself and then you can make it. Well, no, a teacher presence is always important, and whatever the teacher explains to the students, it always carries the weight because he's a teacher. So students, there are a number of questions which comes to our mind in the chapter of units and dimension, and I'm going to give you an unplugged lecture on the units and dimension. You will put your question, sir, what is the meaning of unplugged lecture? Well, unplugged lecture means that means a casual talk, and you may write, you may not write, hardly matters, but if you just revise it, you can collect and recollect so many things. First of all, a question is there, a student puts a question, why do we need unit? I told the student, if I ask you, go to the market and buy some mango, and when he goes to the fruit seller and he said that, give me some mango, the fruit seller will say, how much quantity you are willing to buy? He will say, well, some. You are in very obedient, to the person who has sent you. I have been told some bola, kuch mango leke aao. The person will say, bhai, kuch to hoga. Kilogram, 2 kilogram, 3 kilogram. If he's a pappu kind person, you know, he'll say, no. Mama says, dekho bhaiya, mere ko to kuch chahiye bas. Well, he will say, I have given you kuch mango, ye le. He said, what is this? I said, kuch mango. When he went back, he tell mom or whatever the person who has asked me, take kuch mango. Come on, no mango, but some mango. This is ridiculous. It means that we need to introduce a concept that bhai, you go and buy 1 kilogram layao, yeah, 2 kilogram layao. In Desi language, in Indian language, I'm proud to be Desi, yaar. Come on. आप लोग हंसना शुरू कर जाते हो जो बोलते देसी. दिस मींस लाइक हम बोलते हैं जब पंसेरा, लाइक गांव में हम गांव के रहने वाले हैं, वी आर विलेजर बाय हार्ट. तो अवर आई मीन सीनियर्स, अवर बुजुर्ग पीपल से इसके बेटा जा, एक पंसेरा, दो पंसेरा मैंगो लेके आ, चूपने वाले, ठीक है ना. तो अभी ऐसे मैंगो का सीजन भी है, आप लोग. तो आपके दिमाग में जब आप जाओगे और बोलोगे कि मेरे को ये किलोग्राम, 2 किलोग्राम, 5 किलोग्राम ये चाहिए, तो वो बंदा भी आपको उसके अकॉर्डिंगली पैसा लेके मैंगो दे देगा. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बड़ा सिंपल है कि हमें डे टू डे लाइफ के लिए यूनिट चाहिए. तो यूनिट इज द नेसेसिटी ऑफ आवर लाइफ. नेक्स्ट, what is unit? Unit is basically a st-
standard measurement of a physical quantity. So unit is what? It is a standard measurement of a physical quantity. Now you will put a question, what is a physical quantity? अब देखो यार मेरे को तो बड़ी गंदी आदत है. I keep on asking teacher कि what is excuse me my long hairs are there you know. तो I have to carry on. तो मेरे को मतलब आदत है पूछने की ये क्यों वो क्यों ठीक है ना. तो मेरे जैसे स्टूडेंट क्वाइट पॉसिबल बहुत इरिटेटिंग होते हैं टीचर्स के लिए. मैंने पूछा सर व्हाट इज फिजिकल क्वांटिटी. तो वो बोलते सर बेटा फिजिकल क्वांटिटी यार कोई भी क्वांटिटी जो फिजिकल हो नहीं यार. फिजिकल क्वांटिटी इज दैट क्वांटिटी विच कैन बी एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ सर्टेन लॉस. अब आप पूछेंगे सर व्हाट इज लॉ. लॉ इज समथिंग विच इज डिफाइंड इन प्रिसाइज वर्ड्स लाइक लेफ्ट हैंड ड्राइव प्रिसाइज वर्ड्स दिस इज अ लॉ. In India, you drive left hand. Today, I had a lecture with the students. A student is asking, sir, what is the definition of definition? Definition of definition is what? It is standard words which precisely define a concept. Okay. So, physical quantity is that quantity which can be expressed in terms of certain laws. Now, the whole world deals in units. Every country has its own units. But to make the trade simple, so in Paris, in the earlier 20th century, I don't remember year, but earlier 20th century, somewhere in 1920, somewhere, I'm not sure. Okay. So somewhere in early 20th century, there was a meeting, and in the meeting, they decided near Sèvres, a village near Paris, that bhaiya, aaj ke baad na, we will be having worldwide standard units. What? You measure length, it will be in meter. Right? You measure time, it will be in second. Okay, मैं सिंबल डाल रहा हूँ मीटर आप पूरा लिख लेना सेकेंड राइट. यू मेजर से मास इट विल बी इन किलोग्राम. यू मेजर ल्यूमिनेसिटी स्पेलिंग चेक कर लेना भैया. दिस इज कैंडेला. मैं लिख देता हूँ चलो कैंडेला. ठीक है दांत मत निकालो समझ लो. सो यू मेजर टेम्परेचर दिस इज केल्विन. अबे पिंटू बोलता सर टेम्परेचर तो सेंटीग्रेड में होता है या फारेनहाइट में होता है. यार वो ट्रेडिशनल चले आ रहे हैं 98.4 फारेनहाइट या सेंटीग्रेड बट हम केल्विन में लेंगे. इसके बारे में आपको डिटेल बता देंगे थर्मो में. और 273 को ऐड कर दो जैसे 25 डिग्री है तो उसको 273.15 ऐड कर दो 298 ऐसे लाइक 27 डिग्री है तो 273.15 प्लस 27 ये 300 हो गया. 0.15 को हम जनरली नहीं लेते तो 273 लेके चलते हैं. ओके मोटा मोटा क्या बोलते मोटा मोटी आई मीन ओवरऑल. उसके बाद फिर आता है करंट. करंट को अब लोग एम्पियर में लेके चलते हैं दैट इज ए. मैंने गलती की है ये एम्पियर का ए छोटा डालूंगा मैं. अगर मैं कैपिटल डालूंगा तो वो नाम हो जाएगा. ठीक है दिस इज एम्पियर और कैपिटल ए.
उसके बाद देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 फिर एक लेते हैं अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस ये मोल, तो टेम्परेचर भी हो गया एम्पियर भी हो गया ये हो गया, ये 7 यूनिट्स हुए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एक बचा बेचारा एंगल, तो एंगल इज व्हाट, एंगल दो तरह के होते हैं एक प्लेन एक होते हैं सॉलिड, तो प्लेन एंगल हो गया रेडियन, सॉलिड एंगल हो गया स्टी रेडियन, एस टी आर ए डी आई ए, तो इसमें ज्यादा वेद नहीं पढ़ने हैं, सिंपल सी रॉकेट साइंस कोई है नहीं इसमें, तो ये यूनिट्स है। व्हाई डू वी नीड यूनिट, इट इज अ स्टैंडर्ड मेजरमेंट ऑफ ए फिजिकल क्वांटिटी, व्हाट इज फिजिकल क्वांटिटी व्हिच कैन बी एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ सर्टेन लॉस, एंड यूनिट्स कौन कौन से हैं, लेंथ मीटर, टाइम सेकेंड, मास किलोग्राम, लुमिनोसिटी कैंडेला, टेम्परेचर केल्विन, करंट एम्पियर, चलो फुकरी इंग्लिश नहीं बोलनी, करंट एम्पियर, कैपिटल ए, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस मोल, एंगल प्लेन रेडियन एंड एंगल सॉलिड स्टेट रेडियन। तो यार एक सिंपल सा मैंने इंग्लिश में लेक्चर दिया है आपको, कई बच्चे भी क्या करते हैं वो सोचते हैं लेट इट बी प्योर इंग्लिश, आई कैन टीच इन प्योर इंग्लिश, बट अभी समझ तो आ रहा है ना, दैट्स इट यार, अब जरूरी आप कर दो कन्वर्ट जहां करना है। सो दिस इज बेसिकली फॉर द नॉर्थ इंडियन जनरली आई एम फोकसिंग, बट इफ साउथ इंडियंस एंड अब्रॉड पीपल आर विलिंग देन दे जस्ट पुट कमेंट्स, आई विल डू इट। थैंक यू वेरी मच, सिंपल सी डेफिनेशन है यार, कुछ ज़्यादा इसमें वेद नहीं पढ़ने। हाँ कोई भी दिक्कत हो आप व्हाट्सएप कर सकते हो 9814121996, ओनली व्हाट्सएप, नो सिम कॉल। गॉड ब्लेस यू, ऑल द बेस्ट, बाय बाय, थैंक यू, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह, चक दो फटे, बाय बाय।